और चमकती हुई चीज पहली बार देखी हो। उसने धीरे से आगे बढ़कर बड़े एहतियात से उसे उठाया, आंखों में हैरत और तजस्सुस लिए, जैसे वो किसी अनजाने राज को समझने की कोशिश कर रही हो, और फिर बड़े प्यार से उसे अपने सर पर सजा लिया। उतनी देर में फिलिन राइडर को होश आ गया। उसे कुछ समझ न आया कि वो बेहोश क्यों हुआ था। उसे ये भी अंदाजा न हुआ कि उसके बैग में अब ताज मौजूद नहीं था, और वो मीनार से जाने लगा। तुम कौन हो और तुम्हारे सर पर इतने बड़े बाल? उफ, मेरी जान छोड़ो। तुमने ये ताज मेरे बैग से चुराया है, उसे वापस करो और मुझे जाने दो। तुम पहले ये बताओ तुम कौन हो और मेरे मीनार में चोरी छुपे क्यों घुसे हो? हर कोने की तलाशी लो, वो दूर नहीं गया होगा। जल्दी करो, बादशाह सलामत इंतजार कर रहे हैं। अगर वो मिल जाए तो फौरन पकड़ लेना, उसे भागने ना देना। खबीस चोर यहीं कहीं छुपा है, जिसने ताज चराया है उसे गिरफ्तार करके बादशाह के पास पेश करो। तो तुम वही खबीस चोर हो जिसने ये ताज चराया है। अगर मैं अभी शोर मचा दूं तो तुम बच नहीं पाओगे। नहीं, खामोश हो जाओ, शोर ना मचाओ। ये ताज तुम ही रख लो और मुझे जाने दो। नहीं, तुम कहीं नहीं जा रहे। रेपेंजल ने उसे कुर्सी पर बिठाया और अपने लंबे बालों से फिलिन राइडर को मजबूती से बांध लिया। फिलिन राइडर का सर पहले ही चकरा रहा था, क्योंकि तवा उसके सर पर जोरदार लगा था। इस वजह से वो थोड़ा परेशान था और उसका जहन ठीक तरह काम नहीं कर रहा था। रेपेंजल एक अजनबी के आ जाने से परेशान थी, मगर उसके साथ उसे एक उम्मीद की किरण भी दिखाई दे रही थी। उसने फिलिन राइडर को दीवारों पर बनाई हुई चिरागों की तस्वीरें दिखाई। मैं तुम्हें यहाँ से तब जाने दूंगी जब तुम मुझे ये चरागां दिखाने ले जाओगे। अगर तुमने जरा सी भी चालाकी दिखाई तो मैं शोर मचा दूंगी। हाँ ठीक है, ले जाऊंगा। मेरा सर दर्द कर रहा है, तुमने जो फ्राई पैन मारा है। और रेपेंजल ने फिलिन राइडर के साथ अपने मजबूत बालों का सहारा लेते हुए मीनार से नीचे उतरना शुरू किया। जैसे ही वो पहली बार खुली फजा में आई, तेज हवा ने उसके बालों को छू लिया तो वो एक लम्हे को थम गई। ये उसके लिए एक नया एहसास था। मुझे डर लग रहा है, अगर माँ को पता चल गया तो मुसीबत हो जाएगी। फिक्र मत करो, हम रात ढलने से पहले वापस आ जाएंगे। ठीक है। रेपेंजल ने जब पहली बार कुदरत के नजारों को देखा तो वो खुशी से बेकाबू सी हो गई, जैसे उसकी दुनिया ही बदल गई हो। कभी वो हंसती